मी आणि राज ठाकरे दोघही एक विधान करतात की बोगस वा, वा वा वेस वेस मतदार कोणी दिसला तर त्याला बळवा किंवा थोडावा किंवा मार तर अशा वेळेस यावेळेस निवडणूक प्रक्रियेत किंवा मतदानाच्या दिवशी मतदान केंद्रावर प्रचंड गोंधळ किंवा कायदा सुव्यवस्थेची परिस्थिती निर्माण होऊ शकते अभूतपूर्व माहिती नाही झाली माहिती व्हावी अशी आमची इच्छा नाहीये म्हणून बोगस मतदारांनी मतदानाला यायचं धाडस करूच नये कारण आता आम्ही नावानिशी आणि पत्त्यानिशी सगळीकडे चेकिंग करतो अगदी माझं तर म्हणणं आहे की जिथे मतदान याद्या साधारणतः बाराशेची यादी आहे त्या याद्या जसं आता माझी कलानगरची यादी असेल तर कलानगरच्या गेटवरती ती यादी लागली पाहिजे टॉवर्स असेल तर टॉवर्सच्या गेटवरती ती यादी लागली पाहिजे आणि सोसायटी मधल्या सगळ्यांनी ती यादी येऊन आपली नावं त्याच्यात आहेत की नाही आपल्या यादीत दुसरे कोणी घुसले का हे सुद्धा नागरिकांनी पण आता बघितलं पाहिजे तर आणि तर या देशात लोकशाही टिकेल आता एक उदाहरण त्या दिवशी आदित्य दिलं घसीटाराम हलवाई जे दुकानच कधी तोडलेले आहे तर तो दुकानाच्या नावावरती तीस का चाळीस अठ्ठेचाळीस नावावर मतदार मत मतदार म्हणून रजिस्टर झाली जे दुकानच अस्तित्वात नाही आता अशी जर का लोक येऊन मतदान करायला लागली तर तुम्ही कसं काय तुमची लोकशाही जिवंत ठेवणार हिंदी में जाना है। वो एक का आरोप आशीष शेलार लगा रहे उनका कहना है कि मुस्लिम और दलित वोटरों को पीटने की बात आप और ठाकरे कह रहे लेकिन मुस्लिम दलित दलित और दली तो? दली और हिंदू हिंदू वोटो दो, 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 पहले तो मैं उनका अभिनंदन करना चाहता हूं क्योंकि बीच में हमारे मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि ये तो पप्पू तो उन्होंने अपने मुख्यमंत्री जी को ही पप्पू कैसे है वो आज साबित कर दिया और किसी ने तो हिम्मत दिखाई आशीष का आशीष शेलर को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं हिम्मत दिखाई है उन्होंने जो उनका सब कारोबार चला हुआ है वो चोरी का मामला है वो चोरी कर उन्होंने सरकार बनाई है और वो उन्होंने आज सबके सामने लाया है और हमारी जो मांग है हमने ऐसे कभी नहीं कहा कि सिर्फ इनके जो वोट है ये काटो और इनके वोट रखो हमने तो पूरी जो लिस्ट है उसमें सुधार करने की आवश्यकता है और यही मांग लेके हम आगे जा रहे हैं तो कभी हमने उसमें धर्म की बात नहीं की हमने बोगस वोटर की बात की है लेकिन इसके बावजूद मैं आशीष शेलार जी का अभिनंदन करना चाहता हूं कि उन्होंने हिम्मत दिखाई है अपने शीर्ष नेतृत्व के खिलाफ सबके सामने बात करने की इसलिए मैं उनको धन्यवाद देना चाहता हूं अगर वो चाहते हैं तो हमारे साथ हम जब अदालत में जा रहे हैं तो आशीष चेला भी हमारे साथ आएंगे तो हम उनका स्वागत करेंगे जी अजीत पवार तो, जी ने किसानों के मुद्दे पर कहा है कि माफी जो है चुनाव के मौसम में की गई थी लेकिन अब जो है उसे माफी की आदत जो है वो ठीक नहीं है किसानों के लिए और अपना वादा जो चुनावी वादा वो पूरा नहीं ये क्या कहूं मैं उनके लिए इतनी गंदी सरकार गिरी हुई सरकार मैंने देखी नहीं थी एक तो झूठ बोला उस वक्त अब वोट चोरी का भी मामला सामने आया है ये चोरी करके उन्होंने सरकार बनाई है और लोगों को जो कहा गया था कि हम आने के बाद हम कर्जा मुक्ति करेंगे मुख्यमंत्री जो आज के मुख्यमंत्री है उनका बयान है सबके सामने आप ही के माध्यम से हमने देखा है तो उन्होंने कर्जा जो कास्तकार है उनकी कर्जा मुक्ति वो तो होनी ही चाहिए और इसलिए मैं स्वयं जा रहा हूं आने वाले चार पांच तारीख से लेकर आठ तारीख तक कि जो भी पॅकेज ने डिक्लेअर देश विदेशातील प्रत्येक घडामोडींचे लाइव अपडेट मिळवण्यासाठी आता साम टीव्ही च्या सर्व सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्म लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा तस सर्व नोटिफिकेशन साठी बेल आयकॉन प्रेस करायला विसरू नका